सर्विसिंग वगैरह हो गया साहब? सर्विसिंग वगैरह। तो हेलो गाइस, कम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप आप सब बढ़िया होंगे, जहाँ कहीं भी होंगे मस्त होंगे। तो भाई देख सकते हैं गाइस, आज का ब्लॉग ब्रिज के ऊपर से ही शुरुआत हो रहा है। तो कुछ नहीं भाई, आज हम जा रहे हैं भाई, क्योंकि आज निकला है 12th का रिजल्ट। तो भाई लोग पार्टी देने के लिए बुला रहा है भाई। तो हम लोग अभी निकल चुके हैं, हम और प्रिंस पार्टी देने वाला जगह पे। तो भाई बोल रहा है कि आ जाओ पार्टी दे रहे हैं भाई, एग्जाम करें जो रिजल्ट निकला। तो भाई हम लोग जा रहे हैं, तो आप लोग ब्लॉग में बना रहिएगा, काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है ब्लॉग गाइस। तो चलिए मिलते हैं। तो देखिए गाइस, अभी हम लोग जा रहे हैं पार्टी करने। देख रहा है देख रहा है वहाँ से मिट्टी लेके इधर राउंड साइड से घूम रहा है, देख रहा हूँ महाराज। अच्छा क्या कर रहे हैं गाइस? बहुत दिनों के बाद हमारे भोसड़ी वाले दोस्त लोगों ने पार्टी देने का फैसला किया है। तो भाई हम लोग पार्टी लेने जा रहे हैं। हम और प्रिंस पीछे बैठा हुआ है। किस बड़ी चोट का नागा लग गया हमको। फाइनली हम लोग एंट्री कर चुके हैं पार्टी वाला जगह पे। जाना किधर है वैसे बताओ? इधर घुस जाए, ये ले बाहर। टी शर्ट भी लेना है गाइस, मेरे को टी शर्ट लेंगे ना, तब मज़ा आएगा। पता नहीं किस वहाँ चल गाइस। अरे चचा इधर कहाँ जा रहा है? कहाँ उड़ के ना, इधर किधर जाना है? किधर जाना है? लगा किधर है, हमको खुद नहीं पता चल रहा है। किधर है लौड़ा? आगे है आगे थोड़ा सा। जैसे घुसड़ देना। हाँ ये ले वहाँ से घुसड़ देना, ये ले वहाँ से। एजेंसी में हम लोग आ गए हैं। गाँव फाड़ जा रहे हैं उसको। देखो उधर है गाइस, देखो देखिए वाला बिना पढ़ले पास हो गया। देखिए उधर, अब इधर देखो गाइस, इधर का बेटा तुमसे ना हो पाएगा। इधर देखो पढ़ के भी साला इतने नंबर लाया, इधर पढ़ के भी इतने नंबर लाया। ये हमारा माननीय हमारे विधायक जी किधर? सर्विसिंग वगैरह हो गया साहब? सर्विसिंग वगैरह हो गया साहब? अबे ये गलत क्या है? तो देखिए गाइस, इस शख्स में इतना काबिलियत है कि बिना पढ़े हुए सेकंड लाया। और उधर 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 देखिए, वो कह रहा है कि वो कह रहा है कि पढ़े सॉरी एक दिन खाना छूटे लेकिन पढ़ाई ना छूटे ना। और कितना लाया? बिना पढ़े लाया 229 ही लगा, पढ़ के भी 236 लाया, 236 लाया। तुम पैसा दिया महीना दिए और तुम लोग 8-9 में तो बर्बाद किया है ऊपर से। और उधर जाता था, खाता पीता था अलग, और मौज फटता था अलग। हम माल भी खिलाया है। और भाड़े 200 के चौबीस हम चाहे खाए पे देखे थे। हाँ तो दिखा दिया ये लोग, ये सब दिखा दिया, तुम भी दिखाया। गजब बेइज्जती है। तो बर्बाद क्या देखो हमारा गार्जियन बता रहा है। लीजिए पकड़िए।
नंबर कैसे टिकट 5 से वो हम लोग नहीं लेके जाते थे और ऐसे नंबर और सब्जेक्ट पढ़ा है तो 5 पढ़ा है। उस दिमाग में जोर नहीं गया, दिमाग में तुम्हारा भूसा भरल है, तुम खाली जाता था। हाँ तब वैसी सकते हैं गाइस, उसको देखिए बिना पढ़ लिख के भी आया है, इतना नंबर और गाना इसका देखिए। पढ़ लिख के नहीं पढ़ा, हाँ पढ़ लिख 800 बर्बाद किया, 800 बर्बाद किया। हाँ देखिए इसका इंस्टाग्राम का स्टोरी देखिए रिजल्ट निकलने के बाद। देखिए गाइस खुशी देखिए, रिजल्ट निकालने की खुशी में आगे अपना गर्लफ्रेंड से बात कर रहा है, एक्स गर्लफ्रेंड से बात कर रहा। भाई भाई इसका लक देखो भाई कितना तगड़ा है। रिजल्ट आया नहीं कि तो हो गया है। भाई मरा के चुप के चलो भाई निकालो गाड़ी, निकालो फटाक से। जिसका गाड़ी है देखो उधर उधर छटक रहा। गाइस वाशिंग हो जाने के बाद भाई कितना तगड़ा लगता है, देखिए नंबर प्लेट देखिए है ना तगड़ा, रिसीविंग मिला है जी, ढीला है ना, सलेंसर टाइट हो रहा है गाइस, देखिए फट आवाज करता है। और ये वाला थोड़ा सीधा ना हो जाएगा, ये वाला पूरा कितना में आता है नया? और देखिए गाइस मजनू दीवाना है लड़के के प्यार में। सर्विसिंग वगैरह हो चुका है तो अब हम लोग चाह रहे हैं पार्टी देगा गाइस। देखा बिल देखिए गाइस, सर्विसिंग देखिए बिल देख सकते हैं गाइस, बिल हुआ इसका 540 रुपये गाइस। स्प्लेंडर में यही तो पावर है भाई, 540 में सर्विसिंग हो जाता है। और एक दिखाते हैं आपको, 540 रुपये का उसका खाली नाट आता है गाइस। खाली जो बोल रहा है ना 540 का इसका ये वाला आएगा, ये सिर्फ एक पीस आएगा 540 रुपये का। चलिए सर्विसिंग करवा लिए हैं वो, हम अब चलाएंगे। अभी हम लोग चल रहे हैं बिरयानी हाउस पे, तो अभी खिलाएगा जिसका रिजल्ट आया। हाँ रिजल्ट आया वही बिरयानी खिलाएगा गाइस। तो वही हम लोग जा रहे हैं बिरयानी हाउस पे। चलिए ड्राइवर साहब चलिए। भाई खतरनाक गाड़ी चलाते हैं गाइस। रे माता चल रे घाटी न सरघाटी ब्रिज के नीचे। तो अब हम लोग जाएंगे कहाँ बिरयानी हाउस हमको खुद नहीं पता गाइस। खिलाएगा जो जिसका रिजल्ट आया वही खिलाएगा। ये है नहीं अगर भाई वो खिलाएगा गाइस तो हमरो ना पता। किधर है चंद्रकांत था। अरे होटस के बारवा के बगल में वाला वो का है। चला वो गाइस मिल गया बिरयानी हाउस, मिल गया बिरयानी हाउस मिल गया गाइस। हम लोग पहुँच गए हैं बिरयानी हाउस, ये देखिए। तो अभी हम लोग जाएंगे और पार्टी करेंगे। देखिए फ्रेंड्स बहुत रिक्वेस्ट के बाद बिरयानी खिलाने के लिए रेडी हो गया है। तो हम लोग बिरयानी हाउस में एंट्री कर चुके हैं। तो ये हमारे इसमें पिज़्ज़ा भी मिलता है भाई, लेकिन हमको पास पिज़्ज़ा रख के खाए के पैसा नहीं है, बहुत गरीब है। मिली उसको से देख रहे हैं ना, अकेले का खाई ले है अकेले। फाइनली बहुत लेट के कारण हमारा बिरयानी आ चुका है। सिर्फ 2 का आया है, अभी 3 के नहीं आया है। 3 के नहीं आया अभी। तो अभी इंतज़ार करते हैं, तब तक हम प्याज खाते हैं गाइस।
ये हमारे माननीय मुखिया जी, इनको तो आप जानते ही होंगे, हमारे हाईलाइटेड आदमी हैं। फाइनली गाइस बिरयानी वगैरह खा करके अभी हम लोग चल दिए हैं अपना घर। तो भाई लोग ब्लॉग कैसा लगा आप लोग बताइएगा जरूर। तो मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय, टाटा, सी यू।